हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा काढ़ा बनाऊंगी जो आपको बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम और कफ जैसी समस्या से बचाएगा। आपके किचन में जो मसाले अवेलेबल हैं उनमें से आप लेंगे जीरा, काली मिर्च, लौंग, मीठी सौंफ, कुटा हुआ अदरक, अजवाइन, थोड़ा मेथी दाना, धनिया, इलायची, हल्दी, थोड़ा सा नमक। आप इस सब को पानी में अच्छे से मिक्स करके इसको 1-2 उबाली लाने दीजिए और इसको ठंडा करके दिन में 3 या 4 बार आप पी सकते हैं। आप चाहें तो स्वाद के लिए इसमें थोड़ा सा आप शहद डाल लीजिए, जिससे आपको गले की दर्द में बहुत आराम मिलेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।